अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं डियर एम ए हादी, ये 3 दवाएं आपके सामने रखी हैं। ये तीनों दवाएं खांसी के लिए काल हैं। सांस फूलना, खांसी आना, खांसी में बलगम आना, ये तीनों दवाएं इसके लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। ख़रीदने के लिए अलहादी देसी दवा घर, ईदगाह गोला, मोबाइल नंबर 9450 46 11 95। एक बार संपर्क ज़रूर करें।